गैंगटॉक फुल डे साइट सीइंग। सो मैं 10 बजे रेडी होकर निकल गया। लेट्स गो। मेरा गाड़ी ये है पार्किंग मेरा। लेट्स गो, देखते हैं। मेरे साथ आपको भी चलिए साइट सीइंग। फिलहाल मैं गाड़ी में पहुंच गया। अब चलेंगे नीचे मेरा MG मार्ग की तरफ जाएंगे। वहाँ मेरा गेस्ट वेट कर रहा है। सो लेट्स गो। प्रशांत सर, पुष्कर, तू यहाँ आ जाइए, इधर आ जाइए, थोड़ा इधर। आइए सर, आइए। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। सर मिल गए मेरे, अब निकल रहे, बच्चे भी हैं। आ जाइए सर, आ जाइए। मैम गुड मॉर्निंग सर। सर आपका नाम? शायंतो सर। शायंतो सर मिल गए। अभी हम पहला पॉइंट जाएंगे चौथेन मोनास्ट्री। चौथेन से शुरू करेंगे। चौथेन और टिबेटोलॉजी और रोपवे है, ठीक है। उसकी तरफ मैं आपको बोलते जाऊंगा। ठीक है। सो लेट्स गो। अभी हम साइट सीइंग की तरफ आ रहे थे तो सर को ये जगह बहुत पसंद आया। सो फोटो ले रहे हैं मेरा सर। अब चौथेन मोनास्ट्री जा रहे हैं, मतलब दिखा दूँगा कैसे जाते हैं। तो गाड़ी मैंने यहाँ पार्क कर लिया और यहाँ से बहुत ही खूबसूरत जगह है। तो यहाँ से वॉक करना पड़ेगा क्योंकि गाड़ी यहीं तक है। शर्मा तो पहुंच के भी आगे। कैसे था सर? ठीक है ना? हाँ। यहाँ का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है जी। वेदर ओके, वेदर मस्त है। थैंक यू। पैसा हो तो हम लोग यहाँ पर खा लेते हैं। चलो लेट्स गो। हाम्रो पार्किङको बडा हेलो भनिदिनु नि। बोल्दैन त बुढा, पुरा उयो खुल गया। जा रहे हैं। कति टाइम लाग्छ भाइ आउनु जानु? 10 मिनट्स। ओके, ठीक है, बाय बाय। ब्रेकफास्ट कुछ भी ऐसा है हम लोगों का लाइफ। ये है पार्किंग। तो मेरा यहाँ से गेस्ट आ रहा है, ऊपर है रोपवे। तो ये नीचे है पार्किंग लॉट है ये, और नीचे है हाईवे NH10। पता नहीं क्या है। अच्छा बच्चा, इसका पैर क्या हो गया? ये की तरफ ये बच्चे के लिए ले लिया मैंने। कैसा रहा एक्सपीरियंस रोपवे का? ठीक था? बच्चे कुछ हो गया? आप भी ये लीजिए, आपके लिए ये मैंने खरीदा है, आपके लिए, बहुत प्यारी सी लड़की के लिए, प्यारा सा, ये लीजिए। सो मैं गाड़ी पार्क करके आ गया। तो टूरिस्ट यहाँ फ्लावर एग्जीबिशन में गया है। सो मैं भी उसके साथ जा रही हूँ। मेरा दोस्त मिल गया। टिकट मलाई त पर्दैन हैन, वो तो फ्री है। सो लेट्स गो इनसाइड। ये बहुत सारे फ्लावर्स, बहुत सारे टूरिस्ट।
आइए गैंगटॉक साइट सीइंग करते वक्त फ्लावर शो, फ्लावर एग्जीबिशन, डोंट मिस इट, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत जगह है। ठीक है, ये आप जरूर आइए। अभी के टाइम पे तो बहुत सारे सीजनल फ्लावर्स है, जैसे ये है छोटे छोटे जितने सारे सब सीजनल फ्लावर्स। ओह ये फूल, ये फूल, बेबी कम, आओ कम। नहीं आ रही हो अभी, एक्चुअली अभी मिले, जस्ट 1 घंटा भी नहीं हुआ, तो उसको खुलने में थोड़ा टाइम लगेगा। मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। तो और एक बार बोलता हूँ मैं, आप लोग ये एग्जीबिशन में ज़रूर आइए। फ्लावर एग्जीबिशन गैंगटॉक साइट सीइंग में पड़ता है। आप किसी से पूछ लीजिए, टैक्सी वाले से, आप ट्रैवल से, आपको वहाँ से आपको दे देगा। और मेरे को कांटेक्ट कीजिए, मैं दूँगी आपके लिए। तो मेरा नंबर आपका वीडियो की एंड पे दे दूँगा। सो स्टे tuned guys, stay healthy, stay fit, stay happy. ये है गणेश जी का, जो हमारा ये 5वां पॉइंट है। तो बहुत सारे स्ट्रीट फूड भी मिलेगा आपको, जैसे ये पानी पूरी हो गया, ये फ्रूट्स वगैरह। और यहाँ से है गणेश जी का। मैं ऊपर नहीं जा रहा हूँ, क्या है मैं उसका यहाँ वेट। बहुत सारे टूरिस्ट है अभी के टाइम पे, बहुत रश होता है। ये से आपका जूलॉजिकल पार्क जाता है, ये यहाँ से ऊपर। तो देखिए गाड़ी का कितना पार्किंग। यहाँ एक स्पूकी हाउस भी है, आप लोग भूत बंगला एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो वहाँ जा सकते। ये स्पूकी हाउस ये यहाँ से है जाने का, मैंने आपको बताया। यहाँ से नीचे की तरफ मैं नहीं जाऊँगा, नीचे की तरफ यहाँ से है वॉशरूम। ये है आपका स्पूकी हाउस। रेस्टोरेंट भी है, आप खाना वगैरह भी खा सकते हैं। इधर बैठने के लिए जगह है। तो ये है स्पूकी हाउस का इन्ट्रेंस। हाम्रो दाजु हुनुहुन्छ इन्ट्रेंसमा स्पूकी हाउस को। तो मैं दाजु को बोलूँगा कुछ यहाँ का इन्फर्मेसन। हेलो दाजु। हेलो नमस्कार। ठिकै हुनुहुन्छ? एकदम आरामै। हिन्दीमै भनिदिनुहोस् ल। हुन्छ। तपाईँको स्पुकी हाउसको तपाईँ हुनुहुन्छ अनर? हजुर। ए अन्त यो टाइमिङहरू कति बजी हुन्छ? यो नहीं हिंदी में बोलूँगा ही, हिंदी में ठीक है? आप हिंदी में कंफर्टेबल है आप? कंफर्टेबल लगता है। तो आप कितना टाइम में खुलता है टाइम, और कितने बजे बंद होता है? ये क्या होता है कि ये एक्चुअल में ये भुजबल सिक्किम में एक ही है। ओके। और ये एकदम फेमस पे है, स्पेशली नॉर्थ ईस्ट में ये बहुत फेमस है। ये जो है हम लोग वॉक थ्रू एक रियलिस्टिक में एक बनाया है जी। तो आपका क्लोजिंग टाइम और क्लोजिंग टाइम सुबह 8 बजे खोल के अच्छा, शाम को 5 साढ़े 5। और टिकट का प्राइस क्या है? टिकट का प्राइस 100 रुपीज पर पर्सन। अच्छा, बच्चे का? और बच्चे थोड़ा छोटा बच्चा होगा जो उसको तो आपको डिस्काउंट वगैरह देते हैं ज़्यादा आने से? ऐसा होता है ग्रुप में होता है। ओके, थ्याङ्क यू सो मच। तपाईँको नाम? आपका नाम? नामगिल भुटिया। नामगिल भटिया दाजु हुनुहुन्छ है, इज ऑनर ऑफ दिस स्पूकी हाउस। सो टूरिस्ट भी देख सकते हैं बहुत सारे। आप लोग एंजॉय कीजिए मैम, प्लीज कैरी ऑन। यहाँ से इंट्रेंस है, तो मैं एक्सपीरियंस करने जा रहा हूँ अंदर कैसा रहेगा। बहुत ही अंधेरा है। बहुत डरावना है यहाँ। ओह माय गॉड। ये है आपका हमारा 6वां पॉइंट, 6th पॉइंट है ये, प्लांट कंजर्वेटरी। जो सिक्किम में हमारा प्लांट मिलता है आपका, ये आप पेड़ पौधे जितना भी फूल है तो इसको यहाँ कंजर्व करके रखा है। तो आपको इसका नाम है सीनेरिया, वाइट एंड पर्पल सीनेरिया। ये आपका प्लांट कंजर्वेटरी के अंदर है।
ये है आपका क्लोरोडेंड्रम, पूरा फूल लगा है इसमें। इंजॉय इंजॉय। सीढ़ी से ऊपर की तरफ है ताशी व्यू पॉइंट। तो मैं आज पूरा आपको ये फुल ट्यूटोरियल देने वाला हूँ साइट सीइंग का, क्या क्या है। ये आप लोग देख सकते हैं, ये ट्रेडिशनल ड्रेसेस वगैरह मिलता है आपको। तो हम लोग जहाँ से शुरू किए थे यहीं खत्म हो गया, यही खत्म हो रहा है। लाइफ भी ऐसे ही है। तो हम जहाँ से शुरू किए थे वहीं खत्म हो गया। और अभी ठीक है सर, ठीक है। हाँ, बाय बाय। कैसा लगा आपको पता? बहुत अच्छा। सब कुछ हो गया। नहीं कैसे लगा? कैसा लगा आपको? ठीक है, बाय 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 बाय। सब्सक्राइब इजी वैकेशन। बाय। थैंक यू।